स्त्री की अहमियत क्या है अगर ये जानना है तो एक खाना बनाने वाली लेके आना, उसको सैलरी देना। एक झाड़ू पोंछा बर्तन वाली भी लेके आना, उसको भी सैलरी देना। एक कपड़ा धोने वाली भी लेके आना, उसको भी सैलरी देना। एक बच्चों को संभालने वाली, आपके माँ बाप को संभालने वाली लेके आना और उसको भी सैलरी देना। इतना समझ लो, है सब कुछ तुम्हारा लेकिन जिम्मेदारी उसकी। कहते हैं ना कि दिन की रोशनी ख्वाबों को बनाने में गुजर गई, रात की नींद बच्चों को सुलाने में गुजर गई। जिस घर में उसके नाम की तख्ती भी नहीं, उसकी सारी उम्र उसी घर को सजाने में गुजर गई।